हाय फ्रेंड्स, मेरा नाम है लक्की और हम है जमशेदपुर से और हम जॉब करते हैं मोबाइल शॉप पर। तो आज हमारे पास ये वाला Y90 आया था जिसका करना था हमें डिस्प्ले चेंज। तो हमने डिस्प्ले लगाया तो इसमें सिम इंसर्ट करके कुछ बदलाना था। तो हमने फिर पार्टी से इसका सिम लिया हुआ था, तो पार्टी से सिम लेके इसमें डाला तो ये ऑन हो गया। ऑन होने के बाद हमने इसका किया टच चेक क्योंकि प्रॉपर वर्क कर रहा है कि नहीं कर रहा है। ये काफी अच्छा वर्क कर रहा था, जो कि हम आप देख ही सकते हैं वीडियो में। उसके बाद हमने देखा इसका मिडिल आड़े टेढ़ा उड़ा नहीं है ना, मिडिल का कि टेढ़ा रहने से मिडिल बैठता नहीं है डिस्प्ले इस वजह से। फिर हमने उठाया पेस्ट और फटाफट सब जगह हमने मारा पेस्ट। पेस्ट मारने के बाद डिस्प्ले का कनेक्टर में हमने पत्ता में सटाया टेप, क्योंकि इसमें चिपकाना बहुत जरूरी है। अगर इधर उधर हो गया तो दिक्कत हो जाएगा, डिस्प्ले ऑटोमेटिक काम करेगा। तो वजह से हमने सटाने के बाद उसके बाद डिस्प्ले को लगाया फ्रेम में लगाने के बाद अच्छा डिस्प्ले को हमने कर दिया, चिपका दिया। उसके बाद का पार्टी का कहना था हमारा बैक गिलास का भी लगाने के लिए, तो हमारे पास बैक गिलास था तो हमने बैक गिलास को लगा दिया। फाइनल लुक कुछ ऐसा निकल के आया।